इसीलिए आपको फिश की दुनिया में डाइव करने की जरूरत है। फिश सिर्फ एक्वेरियम के लिए नहीं होती, वो सरप्राइज से भरी होती है। यह जानने के लिए तैयार हो जाइए कि फिश असल में क्या क्या कर सकती है। ग्लो इन द डार्क लैंटर्न फिश से लेकर पानी से बाहर छलांग लगाने वाली फ्लाइंग फिश तक, ये क्रिएचर्स वाइल्ड हैं। कुछ फिश जैसे पैरेट फिश प्रोटेक्शन के लिए अपने स्लाइम बबल में सोती है, और गोल्ड फिश, उनकी याददाश्त आपकी सोच से ज्यादा होती है 5 महीने तक। अगली बार जब आप किसी फिश को देखें तो याद रखें, सरफेस के नीचे एक पूरी सीक्रेट दुनिया है। क्यूरियस बने रहिए।